हेलो गाइस, माय नेम इज़ डॉक्टर फरमान खान, फिजियो पॉइंट क्लिनिक संजय नगर गाज़ियाबाद। आज जो हमारे पास पेशेंट आए हैं क्लिनिक पर, ये काफ़ी दूर से आए हैं। मोहन नगर के पास कोई गांव है, वहाँ से आए हैं और इन्होंने हमारी इंस्टाग्राम पर रील देखी थी, तभी हमारे क्लिनिक पर आए हैं। इनकी गर्दन में काफ़ी दर्द रहता था, काफ़ी स्टिफनेस थी। भाई का लैपटॉप वर्क है, उसी की वजह से इनको काफ़ी दर्द रहता था। हमने इनका कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट किया, उसके बाद इनको काफ़ी रिलैक्स फील मिला।